हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। स्वागत है आप सभी का हमारे आज के एक छोटे से व्लॉग में। और आज है तारीख 8 अप्रैल। मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए, सुबह से ही नहीं बल्कि कल रात से ही जो है हमारे यहाँ बारिश हो रही है। मौसम ने जो है एकदम करवट बदली और ठंडा हो गया मौसम। हर तरफ जो है बारिश ही बारिश। मौसम तो कल से ही ख़राब हो रहा था, लेकिन बारिश जो है रात से स्टार्ट हुई है। ये देखिए, बहुत सी जगह बारिश हो भी रही होगी। ये सुबह के 8 बजे का है व्यूज़ में दिखा रहा हूँ आपको। ये देखिए, और ये सामने जो आप देख रहे हैं पेड़ के उस साइड ना, वहाँ पे जो है पहाड़ दिखाई देता है। अगर मौसम साफ़ हो जाता है उसके बाद पहाड़ दिखाई देते हैं हमारे यहाँ से साफ। तो अभी क्या है, बारिश की वजह से जो है ऊपर जो है फॉग हो गया है, बादल हैं जो भी है, इस वजह से कुछ दिखाई नहीं दे रहा है पहाड़ों का।